up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak just my mind. Oh. अभी अभी चाय बनाएगा। अब मुर्गे मुर्गे में लड़ाई हो गई है, देखो। वो दोनों लड़ाई कर रहे हैं। ये इसका नाम, ये मुर्गा है, उसका नाम राजू है, और ये इसका नाम पिंटू है। देखो, ये सारे हमारे कबूतर है। ये कबूतर और मुर्गे के लिए हमने पानी रखा है। देखो, ये हमारे मुर्गे है और लड़ाई कर रहे हैं, देखो। और हमारे ये मुर्गे है, उसके बच्चे भी है छोटे छोटे, वो भी आपको मैं दिखाऊंगा। ये सारे छोटे बच्चे हैं, शायद 1.5 महीने के है। वो वाइट मुर्गी है, उसके बच्चे हैं ये सारे। अभी वो घर के अंदर भी बच्चे हैं छोटे छोटे, तो वो भी आपको हम दिखाऊंगा। इसके अंदर छोटे छोटे बच्चे हैं, तो उसको हम, मुर्गी को हम बाहर निकाल के दिखाएंगे आपको। देखो, ये 4 से 5 दिन के बच्चे हैं, छोटे छोटे। ये बच्चे हैं वो 3-4 दिन पहले ही आए हैं, बहुत छोटे बच्चे हैं अभी है। एक मुर्गी इसके अंदर बैठी है, उसके नीचे वो अंडे रखे हैं हमने। वो अंडे के अंदर से शायद 11-12 दिन के बाद बच्चे हो गए। नहीं, देखना नहीं। इसके नीचे अंडे रखे हैं हमने, और 11-12 दिन के बाद उसके अंडे में से बच्चे निकलेंगे। ये हमारा फार्म हाउस है, हमारा खेत। ये घास है जो हमने बैल के लिए उगाया है। अभी यहाँ पर चाय बन रही है। अभी यहाँ पर चाय बन रही है। हमने पहले दूध डाल दिया है, और बाद में हम वो भूकी डालेंगे। और भूकी डालने के बाद जब हमारा चाय उकर जाएगा, बाद में हम खांड डालेंगे, शक्कर। बाद तो अभी ये हमारी चाय है, कंप्लीट हो गई है पक के। तो अब हम इसको पियेंगे, तो इसमें डाल दें। ये हमारी चाय कंप्लीट हो गई है, बहुत अच्छी चाय बनाई है अभी ने। अब हम इसको पियेंगे, देखते हैं कैसी है वो।
चाय अभी ने बनाई थी, बहुत अच्छी चाय है। अभी ठंड भी बहुत है और पवन भी बहुत है, तो ठंड की मौसम में जो हवा भी बहुत चल रही है, ठंड की मौसम में चाय पीने की कुछ अलग ही फीलिंग होती है। तो हमारा ये आपको आप फार्मस हमने दिखाया है। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो हमारा अच्छा लगा और नहीं है तो हमारा वीडियो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए जय हिंद।